वोल्टेज ओके। प्रॉब्लम चेक करते हैं किधर है। दोस्तों एक लाइट ख़राब है जिसकी वजह से सारी लाइट व्हीलिंग कर रही है। अभी देखो आप चेक कराता हूँ आपको, ये बस यही ख़राब है एक लाइट। इसको हटा दूँगा तो दूसरा सही हो जाएगा। अभी दिखाता हूँ, बाकी लाइट सही चल रहा है। एक को हटा करके यही इसका फॉल्ट था। मैं दूसरी लाइट लगा दूँगा ला करके। थैंक यू फॉर वॉचिंग।